जय श्री राधे। भक्तों, अपने इर्द गिर्द या अपने अगल बगल आपने कुत्ते बिल्लियों को रोते हुए जरूर देखा होगा। देखिए, लोग कहते हैं उनका रोना खराब है। नहीं, उनका रोना ये इंडिकेट करता है, यह संकेत देता है कि आपके अगल बगल या आपके आसपास कुछ ऐसी घटना होने वाली है जो अनहोनी हो सकती है। वो आपको संकेत देते हैं। उनका रोना बुरा नहीं है। लोग उनको खदेड़ते हैं, मत रो। तो कोई बात नहीं, जब आपको बता रहा है कि आपके यहाँ दुख आने वाला है तो आप उसे खदेड़ कर करेंगे क्या? आप तो अपना ही हानि करेंगे। आप ये समझ जाइए कि वो जब रो रहा है तो कुछ ना कुछ घटना या अनहोनी होने वाली है। आप उससे कैसे बचेंगे? बचने का सबसे सस्ता एवं सरल उपाय, आप ये जब रोए, वो लोग कुत्ता या बिल्ली रोए, दिन में या रात में रोते हैं लोग बैठ के, इंडिकेट करते हैं। बड़े हमारे शुभचिंतक हैं, पशु पक्षी जो भी हैं, सबका बहुत ही शुभचिंतक होते हैं ये। इनसे घबराना नहीं, उनको रोकना नहीं, उनको रोने दीजिए। अब लोग रोकते हैं कि अनहोनी रुक जाएगी। नहीं, उनको रोकने से अनहोनी नहीं रुकेगी नहीं, और वो बताना भूल जाएंगे, अरे रोने पे बोल रहा है, तो नहीं रोएंगे लोग। आप सावधान हो जाइए। इसका सबसे सस्ता एवं सरल उपाय मैं बता दे रहा हूँ आपको करना क्या है। आप जाइए मार्केट में, मैं नहीं कह रहा हूँ बहुत बड़ा, त्रिशूल, जिसका जितना औकात, मैं नहीं कह रहा हूँ पीतल का हो, धातु में ही होना चाहिए, लोहा नहीं, लगभग पीतल का, लगभग कांसे का हो, छोटा हो, इतना ही छोटा ले लीजिए, बड़ा जिसका जितना अपना पैसा, जिसके पास जितना अवेलेबिलिटी है, अपनी सीमा हो, पीतल का त्रिशूल ले आइए और अपने छत पे गाड़ दीजिए, एंटीने की तरह, जैसे ऊपर, सबसे ऊपर मुड़ेर पे कहीं लगा दीजिए, जहाँ कोई उसको छो या निकाल ना सके। पीतल का त्रिशूल ले आकर लगा दीजिए। कोई भी अनहोनी आपके अगल बगल भी होने वाली नहीं होगी। ये इंडिकेट जब भी करते हैं। अब आप कहेंगे तो उसके बाद भी रोएंगे तो क्या करना है? कुछ नहीं करना है। उसको देखकर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव का 21 बार जाप कर लेना है। जब जब वो रोए तब तब उस त्रिशूल को देखकर आप 21 बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या हर हर महादेव या ओम नमः शिवाय का जाप कर लीजिए, पूरब की तरफ मुंह करके। उसको देखते हुए आपका सारी अनहोनी होने वाली टल जाएगी। आपके इर्द गिर्द मंडराएगी भी नहीं। आप उससे घबराइए मत। आप अपना काम कीजिए, उनको अपना काम करने दीजिए।